नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अमिता गौड़। अगर आपको सूखी खांसी रहती है, खांसने से सिर या सीने में दर्द रहता है, प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, तो आप ब्रायनिया थेटी की 5-5 टैबलेट्स 5 दिन तक लगातार ले सकते हैं। स्पॉन्जिया थेटी लेनी है आपको अगर आपको बहुत ज़्यादा सूखी खांसी रहती है, बहुत दिनों से सूखी खांसी है, आवाज़ बैठ रही है, खांसते खांसते दम घुट रहा है, अचानक रात में नींद खुल जाती है खांसी की वजह से, तो आप स्पॉन्जिया थेटी डोज ले सकते हैं। थैंक यू।